रात के समय आकाश में बादल छाए हुए थे और बिजली कड़क रही थी। वही गांव के बाहर एक पुरानी हवेली थी, जिसके अंदर तो छोड़ो, उसके पास जाने तक कि कोई हिम्मत नहीं करता था। गांव के लोग कहते थे वहाँ एक औरत रहती है जिसकी ज़ुबान काली है और वो जो भी बोलती है वो सच हो जाता है, फिर चाहे वो किसी की मौत ही क्यों ना हो। लेकिन राहुल इन बातों पर विश्वास नहीं करता था। वो शहर से गांव आया था और उसे ये सब अंधविश्वास लगता था। एक रात राहुल अपने दोस्तों की चुनौती पर अकेले उस हवेली के पास चला गया। हवेली पूरी तरह टूटी फूटी थी। दरवाजे अपने आप हिल रहे थे और अंदर से किसी के धीरे धीरे हंसने की आवाज़ आ रही थी। राहुल ने हिम्मत करके हवेली के अंदर चला गया और बोला, कोई है यहाँ? उसके इतना कहता ही अचानक पीछे से एक ठंडी हवा चली और हवेली का दरवाज़ा ज़ोर से बंद हो गया। राहुल घबरा गया। तभी उसे सामने अंधेरे में एक औरत खड़ी दिखी, जिसके लंबे बिखरे बाल थे और वो सफ़ेद साड़ी पहनी हुई थी और उसका चेहरा आधा बालों से छुपा हुआ। उसे देखकर राहुल डर गया और डरते हुए पूछा, तुम कौन हो? औरत धीरे धीरे हंसने लगी। फिर उसने अपना चेहरा उठाया तो उसकी आंखें पूरी काली थीं और जब उसने मुंह खोला तो उसकी ज़ुबान भी पूरी तरह काली थी। राहुल ये देख डर के मारे चिल्लाने लगा, लेकिन राहुल खुद को संभालते हुए बोला, मुझे जाने दो, मैं यहाँ गलती से आ गया हूँ। औरत धीरे धीरे उसके पास आई और डरावनी आवाज़ में बोली, तू सुबह तक जिंदा नहीं रहेगा। राहुल हंसने लगा और बोला, ये सब बकवास है। इतना बोलकर वो तुरंत वहाँ से भागकर हवेली से बाहर निकल गया और अपने घर पहुँच गया। राहुल ने सोचा ये सब बस एक डरावना मजाक था, लेकिन रात के 3 बजे अचानक राहुल की नींद खुली। उसे लगा जैसे कोई उसके कमरे में खड़ा है। उसने जब अपने पीछे मुड़कर देखा तो वही औरत उसके सामने खड़ी थी और बोली, मैंने कहा था तू नहीं बचेगा। राहुल डर के मारे चिल्लाने ही वाला था, लेकिन तभी उसका गला खुद ब खुद बंद हो गया। वो आवाज़ भी नहीं निकाल पा रहा था। औरत राहुल की तरफ झुकी और अपनी काली ज़ुबान उसके चेहरे के पास लाई। तभी अचानक राहुल की सांस रुक गई और वो वहीं मर गया। अगली सुबह लोगों ने देखा राहुल अपने बिस्तर पर मरा पड़ा था और उसके चेहरे पर डर साफ दिखाई दे रहा था। लेकिन सबसे डरावनी बात ये थी कि राहुल की ज़ुबान भी अब काली हो चुकी थी और उसी रात से गांव में एक नई आवाज़ गूंजने लगी, कोई भी नहीं बचेगा,